जो करेगा क्या करेगा। लेकिन इसलिए बात बोल रहे लोग कि ऐसा हो जाए, फलाना हो जाए, ढिकाना हो जाए, ये लगा मार चोरियां सरदार बन गया, हम तो मत बोलते भी नहीं क्या है। अगर अल्लाह करे तो कोई नहीं देखेगा, हम क्या कर सकते हैं। चलो वही करेगा हमको जो वो कहा मत बोलते सर को। मैं तो हम तो अगर चाह रहे हो तो कितना करेगा। कल कोशिश करेंगे चले का तो किलो छपेगा।